हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स मी सतीश बैक अगेन विद अनदर वीडियो। आज हम लोग एक वॉक अराउंड कर रहे हैं अमेरिकन बीस्ट का, जो 2017 का मॉडल है। अगर आपको मेरे पीछे दिख रही है तो आप गेस कर सकते हो और कमेंट डाउन कर सकते हो कि वो कौन सा बाइक है। मैंने नहीं गेस किया है तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये रही वो बाइक, हार्ली डेविडसन 750 स्ट्रीट, जो कि आज हम लोग इसका आज वॉक अराउंड करने वाले हैं। ये है बेस वर्जन हार्ली डेविडसन का, जो उन लोग ने इंडियन मार्केट के लिए लॉन्च किया था। सो ये बाइक है 2017 की। तो आइए मैं आपको अभी इसका वॉक अराउंड दिखाता हूँ और इसके बारे में आपको सब बताता हूँ। सो गाइस, ये रही हार्ली विविड ब्लैक में। आइए आपको दिखाता हूँ इसका ओडोमीटर। सो ये है एनालॉग स्पीडोमीटर। ओडो इसका डिजिटल है। फ्यूल इंडिकेटर यहाँ पे लो फ्यूल गेज दिया है, खाली इसमें फ्यूल इंडिकेटर आता नहीं है। आइए राइट साइड में स्विचेस देखते हैं। तो यहाँ पर है किल स्विच, नीचे है स्टार्टर बटन। लेफ़्ट साइड में देखा जाए तो यहाँ पर है टर्न इंडिकेटर्स, हॉर्न के ऊपर है स्विच फॉर लाइट, लो बीम एंड हाई बीम। बाइक का फ्यूल टैंक है 13 लीटर्स का। यहाँ पर इंजन है 749 सीसी डुअल सिलेंडर, जिसमें एक स्पार्क प्लग है और 6 स्पीड ट्रांसमिशन विथ बेल्ट ड्राइव। और इसके पीछे के जो शॉक एब्जॉर्बर है वो है गैस चार्ज। आगे इन लोग ने टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर प्रोवाइड किया हुआ है। नॉर्मल सा हेलोजन बल्ब है और साथ ही में जो इंडिकेटर्स है वो भी एलईडी नहीं है, नॉर्मल ही है। सो बेसिकली ये बाइक बहुत ही बेसिक है, जिसके आगे के व्हील्स है 17 इंचेस के विथ अ डिस्क। और अगर आप पीछे देखें तो पीछे है 15 इंचेस के टायर्स, है काफ़ी ब्रॉड। और पीछे भी इसको डिस्क प्रोवाइड किया हुआ है। सिंगल एग्जॉस्ट है, जिसको आप देख सकते हो। ये है 2-in-1 एग्जॉस्ट। अभी मैं आपको सुनाता हूँ इसका एग्जॉस्ट नोट। सो गाइज़, यही था वॉक अराउंड। अभी ये बाइक का एक मोन्टाज तो बनता है। सो लेट्स रोल द मोन्टाज।
सो गाइज, यही था आज का वीडियो हार्ली डेविडसन के ऊपर। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप सब्सक्राइब नहीं करते हो, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। मेक श्योर कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसे लगा, खास करके मोन्टाज। तो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय। खेचू मागे